दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से केबल ट्रे में यूज होने वाले कौन से मटेरियल का क्या नाम दोस्तों आप है, एक इलेक्ट्रिशियन है ये और केबल सारा ट्रे बताया इंस्टॉलेशन गया करने है। जा रहे हैं तो ये वीडियो और आपके जो लिए। दोस्तों डिफरेंस टाइप के केबल प्लांट ट्रे एरिया में इस नए वीडियो हैं में बताए जो उनके कि लिए 5 तरह बहुत टाइप ही के केबल ट्रे। आसान तरीकों में बताया गया है किस मटेरियल का क्या नाम है और कहाँ यूज किया जाता है।